Through the traditional mindset, we often tend not to see what we don't want. Our focus is always at the center of the frame. But at the margins do exist some issues, some people, some lives, which seek our attention, seek reply in silence, seek an opportunity to reach from the margins to the mainstream. Under the Access to Justice Project of UNDP, we strive to expand the reach of access to justice, to reach to the margins of society, to make them focused and empowered, and to make them realize their just rights. Today, we will see how does it take place. Between two ends, there are shades. Some we know, some we don't. Some we see, some we pass. If men and women are the two ends, we traditionally know there did and do exist a range of gender definitions. Today, we will see a day of UNDP A to J team at Raipur with this marginalized community. May I add, with a bunch of life in between, but inspiring to the ends. All we know them is through funny Hindi movie songs and their unwanted presence at traffic signals or trains as beggars. They take an unknown path which passes through humiliation, pain and indignity. Sexual abuse, prostitution, discrimination and exploitation are routine. A life where death is seen as relief. But behind the dark clouds, there is a silver lining. With the painful trauma they pass through, there is a thing that touches us, that is nothing else but an echo of shared human dignity. Colorful from outside, but shabby within, such lives do claim equal right to live from nature, just as do men and women. They too deserve the freedom of life, just as we do. Yet, beneath the open sky, closed are the lives of these people. To bring in a positive change for them, a project on access to justice is being run by UNDP. We mobilized and organized the third gender community, picked few people to be trained as paralegal volunteers or justice equity empowerment volunteers. They are also known as Jeeves in the community. This is a place from where Mahatma Gandhi addressed the people of Chhattisgarh and motivated them for freedom struggle of India. And decades later, that historic address of Mahatma Gandhi, a legal awareness camp is being organized by the empowered members from third gender community, working on Access to Justice Project. Today, at this labor joint, they have organized a legal help camp for the labor class people. This emphasizes that they are not only now empowered to help themselves, but can reach out to the other community as well. हम अपने कानूनी प्रशिक्षण का उपयोग दूसरे समुदायों के लाभ के लिए भी कर रहे हैं। It is an interesting frame where we see the marginalized people in the role of trainers and motivators. प्रोजेक्ट के माध्यम से कई ऐसे काम हुए हैं जैसे कि हमारे सीबीओ के लिए कानूनी सहायता शिविर लगाया गया, उसे कानून की जानकारी मिली। उसके बाद हमारी कम्युनिटी में कई समस्याएं हैं और उनका कई बार कम्युनिटी थाने तक नहीं पहुंच पाती या उतनी गंभीरता से अपने परिवार वालों को शेयर कर पाती है जिस टाइप की समस्या होती है, तो हेल्पलाइन के द्वारा क्या कम्युनिटी की जो भी समस्या थी वो हेल्पलाइन के द्वारा हम तक पहुंची और हम उसे आगे बढ़ाए। दिस प्रोजेक्ट नॉट ओनली चेंज द थॉट प्रोसेस ऑफ दीज पीपल बट ऑल्सो टच्ड सम लाइफ। Hansika got her first cellulite break with UNDP Project's short film Purn Purush. A photo. A photo. सारे ऑपरेशन इधर डालेगा, हॉस्पिटल भी छोड़ेगा इसको। यहीं पे फोटो खींचे जा रहा है, यहीं पे। आओ भैया लोग, बचाना है इनको। दिख नहीं रहा क्या तुमको? अरे आओ भैया।
आए तुम लोग भी ऐसे हो गए हमारे जैसे। हमारे समाज को लोग एक अलग नजर से देखते हैं कि ये लोग कुछ नहीं कर पाते, इनको खाली ट्रेनों में भिक्षावृत्ति और बधाइयाँ ये सब काम आती है, उनके सिवा इनके अंदर कोई टैलेंट ही नहीं है। लोगों का जो धारणा है, समाज की जो धारणा है, अलग ही नजर से देखते हैं। मैं चाहती हूँ कि अगर पुण्य पुरुष जिस दिन मुझे मिला कि तो मैं सोची कि क्यों ना इसको हम लोग एक लोगों को शो कर पाएंगे कि हम लोग के अंदर भी कुछ कलाएं हैं, हम भी कुछ कर सकते हैं। हंसिका के साथ काम करना ये जानते हुए कि वो एक टीजी है, ये मुझे किसी भी तरीके से विचलित नहीं कर रहा था, क्योंकि इन लोगों के संग मैंने 15 दिन का समय एक वर्कशॉप के रूप में गुजारा ताकि मैं समझ सकूं कि इन लोग क्या हैं, क्या इनकी परेशानियां, क्या इनकी मुसीबतें हैं। काम बहुत अच्छा लगा है मुझे, और जो भी वो मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं, जो भी एक संदेश देना चाह रहे हैं, वो एकदम क्लियर है। उनके एम्पावरमेंट के लिए, उनके सशक्तिकरण के लिए जो कार्य हो रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि इससे मैसेज बहुत अच्छा जाएगा। People enjoying the TG Diva on a screen must not be knowing that this community struggles for the basic necessities of life. Working with them is a question of far. It is still difficult for them to find a room on rent. हम लोग कहीं भी घर के लिए जाते हैं किराया ढूंढने के लिए तो झिझकते हैं, हमको किराया नहीं देते हैं। हम लोग का होलिया देख के, मतलब हम लोग का लुक देख के किराया देने के लिए झिझकते हैं, और दे भी देते हैं मकान मालिक किराया तो हमारा काम के बारे में जान के फिर हम लोग को खाली करा देते हैं। Our volunteers got this problem and personally spoke to the house owners. We convinced them that a TG in neighborhood is by no means a disturbance to their lives. A stitch in time saves nine. Helping hands from the project have saved many people from the community. ऐसा लगा कि अब मैं इस समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं हूँ। मेरे मुंह पे इन लोगों ने कालिक पोत दिए, मेरे से मारपीट की, मुझे इतना गंदा गंदा वर्ड बोला गया, चक्का मामूगंडू इस तरह से, तो मैं सोचा कि अब मैं दूसरे दिन स्कूल नहीं जा सकता, एटलीस्ट मैं अपने कमरे से भी बाहर नहीं निकल सकता। तो मुझे लगा कि अब मेरे को सुसाइड करने लगना चाहिए। मैं इतना ज्यादा डिप्रेस्ड हो गया था कि मैं खुदकुशी करने की सोच रहा था। हेल्पलाइन में अगस्त महीने में जय का एक केस आया था जिसमें उनके परिवार वालों के द्वारा ही उनके ऊपर कुछ मार पिटाई हुई थी। तो इसके लिए तो जय बहुत, पहली बात तो बहुत डिप्रेस था कि सुसाइड करने की स्थिति थी। फिर हम लोगों ने उसको काफ़ी मॉरल सपोर्ट दिया और फिर उसकी हम लोग पुलिस रिपोर्ट लिखवाने गए। तो पुलिस रिपोर्ट लिखवाना बहुत ही डिफिकल्ट था और हम लोग सुबह 10 बजे से गए थे तो हमारी रिपोर्ट लिखने में भी उन्होंने बहुत टाइम लगाया। और पर उसका नतीजा ये रहा कि जब जय का केस रजिस्टर्ड हुआ तो उसके बाद से जितनी ऐसी समस्याएं आ रही हैं उसमें पुलिस प्रशासन जो है बहुत सहयोगात्मक रुख रख रहा है किन्नरों के प्रति। देयर इज हार्डली एनी डिफरेंस बिटवीन अस एंड देम एक्सेप्ट फॉर सम फिजिकल ट्रेट्स। आवर नीड्स आर सेम, देन व्हाई वी कास्ट देम आउट ऑफ द सोसाइटी। बट नाउ द चेंज हैज बिगन। We need to change the situations that turn these people to beggary and indignified living. One such milestone was motivating the community member for savings and to have bank accounts. मैं उन कई टीजीज में से हूँ जिनका आज बैंक में अकाउंट भी है और इस पैसे से हम अपने विकास में लगा सकते हैं और हमें लगता है कि अब हमें देख के लोगों को हैरानी नहीं होगी। बैंक तो अपनी फॉर्मेलिटी पूरी करता है, फोटो आईडी या एड्रेस प्रूफ एंड इंट्रोडक्शन जो भी एज पर रिक्वायरमेंट है, कोई बैंक भेदभाव नहीं है कि किन्नर है या लेडी है या जेंट्स है, उससे बैंक को कोई भेदभाव से मतलब नहीं। नेचुरली इंक्लाइंड टुवर्ड्स डांस एंड म्यूजिक, दिस सेक्टर कुड बी अ गुड रिहैबिलिटेशन प्लेटफॉर्म। दिस ट्रेट हैव बीन कन्फर्म्ड थ्रू द सर्वे बींग डन अंडर द प्रोजेक्ट। मेनी टीजीज हैव कंसेंटेड टू ज्वाइन द प्रोफेशन एंड गेट ट्रेन्ड इफ एन अपॉर्चुनिटी इज देयर। जैसे बाकी स्टूडेंट हैं हमारे लिए शिष्य, तो वैसे ही उसको भी मानते हैं। हालांकि फर्स्ट टाइम जब ये लोग एडमिशन के लिए आए थे तो थोड़ा सा सोचे हम कि कैसे करना चाहिए। फिर मैंने इनसे पूछा क्या इंटरेस्ट है आपका, कैसा है, तो बोले कि हमारा बहुत इंटरेस्ट है मैडम, और कुछ संस्था है उसमें ये लोग करते भी हैं फंक्शन वगैरह में, सांस्कृतिक संस्था में। तो फिर मुझे लगा कि चलो इनको अवसर देना चाहिए और बहुत अच्छा भी लोगों ने रिस्पॉन्स दिया, मैंने हम लोगों ने जो सोचा था उससे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दिया। पहले आते थे भैया तो ध्यान जाता था, बार बार जाता था कि कौन है ऐसा करके। अब
बिल्कुल नॉर्मली लगता है, सब जैसे हम लोग फ्रेंड है, वैसे कमलेश भी अभी हमारे फ्रेंड है। नाउ दिस कम्युनिटी इज एम्पावर्ड टू यूज द लीगल अवेयरनेस अगेंस्ट एनी अब्यूज एंड एक्सप्लॉयटेशन। इट इज नोटवर्दी दैट लीगल अवेयरनेस इज क्रिएटिंग एन एम्पावर्ड कम्युनिटी। रायपुर के ऑफिस में भी कार्यक्रम कराया था, जिसमें काफी संख्या में इन लोगों की उपस्थिति से मैंने ये महसूस किया कि इनमें इनके अपने अधिकारों को जानने के लिए जागरूकता उत्पन्न हो रही है। पहले तो ये अपने आप को समझ नहीं पाते थे, समाज में अपने आप को उभार नहीं पाते थे, अपने आप को मतलब स्वीकार नहीं कर सकते थे, बता नहीं पाते थे कि मैं थर्ड जेंडर में आता हूँ। लेकिन प्रोजेक्ट के चलते और अब तक की जो स्थितियाँ देखी हैं तो बहुत कुछ बदलाव आया है इनमें। वो एक आत्मसम्मान लौट के आया है कि नहीं, जैसे और लोग जी रहे हैं, और लोग काम कर रहे हैं समाज में, वो मैं भी कर सकता हूँ। हमारी जो कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजर्स है उस पर जुड़ के हमको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज हुआ है, और लोगों हमारे राइट्स के, हमारे कम्युनिटी के लोगों के लिए क्या क्या काम करना है उनके राइट्स के लिए और उनके स्वास्थ्य, उनके शिक्षा के लिए, वो सारी बातों का जानकारी हुआ है। उनकी सोच को, उनकी नज़रियाओं को, जो पहले उनके दिमाग में और जो समाज में चल रहा है हमारे प्रति, उस नज़रिया को हम अपने अच्छे कामों से कैसे बदल सकें। किन्नरों के साथ कार्य करना अपने आप में बहुत विविधतापूर्ण रहा। इसकी सबसे पहली बात यह है कि उनकी जो कम्युनिटी है काफी रहस्यमय तरीके से रहती है। समय आने के साथ साथ इसमें काफी बदलाव तो हो रहे हैं, लेकिन फिर भी मुख्य धारा में शामिल होना भी बहुत दूर की बात है। तो जब ये कार्य हमने शुरू किया तो उनमें दो तरह की सोच हमने विकसित की। पहली सोच ये कि आप जैसे आज हैं उसी रूप में आपको समाज स्वीकार करेगा, आपको किसी प्रकार से बदलना नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज है, बदलाव आपको अपने अंदर लाना है, जिसमें आप समाज की मुख्य धारा के प्रति स्वास्थ्य, शिक्षा और आजीविका के क्षेत्र से संयुक्त हो सके। समाज के लोगों में दूसरे हाथ पे यही भाव विकसित किया कि आप इनको स्वीकार करें, चाहे आप कार्यक्षेत्र में हो, चाहे अपने आस पड़ोस के क्षेत्र में हो। ये परिवर्तन एकाएक नहीं आया, काफी समय लगा, और अब हमने बहुत कोशिशों के बाद जो हमको समझ में आया है कि अगर इनके साथ कार्य करना है तो दो चीजें हमें काफी स्पष्ट करनी होगी। पहली, कानून को अगर आप अपनी सुरक्षा के लिए, विकास के लिए एक छत की तरह उपयोग करना चाहते हैं, तो ठीक उस समय जब आपके पैर हैं वो भी कानून की जमीन पे रहें। The changes within the third gender community has been observed by the others as well. People do not discriminate if counseled well. It is good to consider what people may think about us, but it is more significant to know what do we think of ourselves. किन्नर का जन्म एक मानसिक और शारीरिक रूप से अपंग बच्चे के जन्म के समान ही होता है। जिस तरह किसी बच्चे का पैर नहीं होता, हाथ नहीं होते, आंखें नहीं होती, ठीक उसी प्रकार किन्नरों का भी एक अंग नहीं के बराबर होता है, लेकिन हमारी तरह ये सामान्य जिंदगी जी सकते हैं। Under this project, we are trying to do the same. By joining such areas under the project, TGs are showing their attitude to accept change. Now, it is our turn to respond. जब आप इनके समीप जाएं, निकट जाएं, तो आपको पता चलेगा कि कहीं भी किसी भी प्रकार से कोई भी अंतर किसी में भी नहीं है। ईश्वर ने सबको बनाया है और जो टाइटल है वो बहुत कंप्लीट है, पूर्ण पुरुष, बिल्कुल वैसे ही ये सारे लोग हैं। इसलिए मैं खुद भी जान के बहुत मुझे अच्छा लगा, और मैं अपने माध्यम से आज उपस्थित हूँ यहाँ, तो यही चाहूंगा कि सारे लोग इनको पूर्ण पुरुष के रूप में ही जाने। यही मेरी सबसे निवेदन है, प्रार्थना है। It is sad to see people compelled to throw away their life in such manners and leading a life they do not deserve. Amid the darkness of such realities, we have another reality nurtured under UNDP A2J project. Twinkling bright and dim sometimes, such sparks indicate the dawn for the third gender community. The journey of third gender's empowerment has been interesting and inspiring.
So this was a day with UNDP's project Access to Justice, where we saw how the third gender community is mobilized and empowered to construct a positive future. It is wonderful to see the things change for the TG people. ये सीख के मैं इसी चीज में नाम कमाना चाहती हूँ और अपनी कम्युनिटी का नाम रोशन करना चाहती हूँ और मैं सीख के अपनी कम्युनिटी को भी सिखाना चाहूँगी। अच्छे उनको पालूँ, अपने जितने भी सहेली उनके मदद करूँ। जिस रूप में भी भगवान ने मुझे भेजा है उस रूप में, जैसे एक पुरुष स्वीकार्य है इस संसार में, इस समाज में, एक महिला स्वीकार्य है इस संसार में, इस समाज में, उस तरह से मैं भी स्वीकार्य हूँ इस समाज में, इस संसार में। खुशी होती मुझे कि मैं ऐसी और मैं भी जी सकती हूँ। पर्सनल तौर पे एक्चुअली मैं तो राजनीति में जाना चाहती हूँ, पॉलिटिक्स मेरा टारगेट है और मैं करूँगी इसको। ख्वाब अब भी जज्ब है आंखों में, खबर है मुझको ये मुमकिन है अगर बसा लो इनको सांसों में। दायरों में बंधे हम अक्सर उन चीजों को नहीं देख पाते जिन्हें देखना नहीं चाहते। हमारा ध्यान हमेशा पन्ने के बीच में होता है, हाशियों के करीब भी कुछ हो सकता है, कुछ मुद्दे, कुछ लोग, कुछ जिंदगियां जिन्हें हमारा ध्यान चाहिए। खामोशी में जवाब को ढूंढते पुकारे, हाशिए से मरकज तक पहुंचने एक मौके के लिए। यूएनडीपी के एक्सेस टू जस्टिस प्रोजेक्ट में हम न्याय तक पहुँच का दायरा बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।
समाज के सिरों हाशियों तक पहुंचने की, उन्हें सशक्त और केंद्रित बनाने की और इनके न्यायोचित अधिकारों को इन तक पहुंचाने की। आज हम देखेंगे यह किस तरह हो रहा है। इंद्रधनुष के दो सिरों के बीच कई रंग होते हैं, कुछ को हम जानते हैं, कुछ को नहीं, कुछ को हम देख पाते हैं तो कुछ आंखों से गुजर जाते हैं। स्त्री और पुरुष अगर दो परंपरागत सिरे हैं तो हमेशा से इनके बीच जेंडर की कई परिभाषाएं मौजूद रही हैं। यूएनडीपी की ए टू जे टीम के साथ आज देखेंगे सीमांत समुदाय के लोगों के साथ एक दिन, या यूं कहूं बीच में समझी जाने वाली कुछ जिंदगियों के साथ जो सिरों तक प्रेरणा दे रही हैं। हमने इन्हें जितना भी देखा है वो या तो हिंदी फिल्मों के मजाकिया गानों में या फिर ना चाहते हुए भी सिग्नल और ट्रेनों में भीख मांगते हुए। लाओ माता रानी खूब खुशियां ना बाजे, सब चीज का मुरादे पूरी करे माँ भवानी। लाओ यौन शोषण, वेश्यावृत्ति और भेदभाव तो जैसे रोजमर्रा की बात है। एक ऐसी जिंदगी जहाँ मौत राहत की तरह दिखती है, पर इन घने बादलों के पीछे भी एक किरण निकलती है। उन सभी तकलीफों के बीच भी कुछ ऐसा है जो हमें स्पर्श करता है। वो कुछ और नहीं, स्पंदन है एक साझा मानवीय गरिमा का। बाहर से चमक दमक और अंदर से बदरंग इन जिंदगियों को प्रकृति ने जीने का उतना ही हक दे रखा है जितना कि किसी स्त्री या पुरुष को। इन्हें भी खुली हवा में सांस लेने का उतना ही अधिकार है जितना कि हमें। फिर भी खुले आसमान के नीचे ये बंद पिंजरे में कैद किसी पंछी की तरह जीने को मजबूर हैं। थर्ड जेंडर के प्रति लोगों की सोच, उनका रवैया बदलने के उद्देश्य से यूएनडीपी के एक्सेस टू जस्टिस प्रोजेक्ट का संचालन किया जा रहा है। इसके तहत सबसे पहले तो विचारों और जीवन शैली में अंतर रखने वाले इस समुदाय के लोगों को संगठित किया गया। इन्हीं में से कुछ को चुनकर पैरालीगल वॉलेंटियर्स के तौर पर प्रशिक्षित किया गया, जिन्हें जस्टिस इक्विटी एम्पावरमेंट वॉलेंटियर या जीव कहा जाता है। ठीक इसी जगह से सालों पहले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने छत्तीसगढ़ की जनता को संबोधित कर आजादी की लड़ाई के लिए प्रेरित किया था। और महात्मा गांधी के उस ऐतिहासिक संबोधन के बरसों बाद आज इसी जगह पर न्याय तक पहुंच बढ़ाने एक कानूनी सहायता शिविर का आयोजन किया जा रहा है। मजदूरों के लिए आयोजित इस शिविर का आयोजन एक्सेस टू जस्टिस प्रोजेक्ट यूएनडीपी के अंतर्गत प्रशिक्षित थर्ड जेंडर समुदाय के लोग कर रहे हैं। इन्होंने एक खुला कानूनी सहायता शिविर आयोजित किया है। इससे पता चलता है कि अब ये समुदाय न केवल खुद कानून का जानकार बना है बल्कि दूसरे समुदायों के लिए भी सहायक सिद्ध हो रहा है। हम अपने कानूनी प्रशिक्षण का उपयोग दूसरे समुदायों के लाभ के लिए भी कर रहे हैं। ये एक रोचक दृश्य है जहां हम हाशिए पे खड़े इस समुदाय को प्रशिक्षक और प्रेरक की भूमिका में देख रहे हैं। प्रोजेक्ट के माध्यम से कई ऐसे काम हुए हैं जैसे कि हमारे सीबीओ के लिए कानूनी सहायता शिविर लगाया गया, उसे कानून की जानकारी मिली। उसके बाद हमारी कम्युनिटी में कई समस्याएं हैं और उनका कई बार कम्युनिटी थाने तक नहीं पहुंच पाती या उतनी गंभीरता से अपने परिवार वालों को शेयर कर पाती है जिस टाइप की समस्या होती है। तो हेल्पलाइन के द्वारा क्या कम्युनिटी की जो भी समस्या थी वो हेल्पलाइन के द्वारा हम तक पहुंची और हम उसे आगे बढ़ाए। इस प्रोजेक्ट के जरिए थर्ड जेंडर के लोगों की न केवल अंदरूनी सोच बदली है बल्कि बदली है कुछ जिंदगियां भी। हंसिका की सिनेमा की दुनिया में शुरुआत हुई एक्सेस टू जस्टिस प्रोजेक्ट के लिए बनी शॉर्ट फिल्म पूर्ण पुरुष के साथ। ए फोटो सारे ऑपरेशन यहीं कर डालेगा, हॉस्पिटल भी छोड़ेगा इसको, यहीं पे फोटो खींचने जा रहा है यहीं पे। और भैया लोग बचाना है इनको, दिख नहीं रहा क्या तुमको? अरे आए तुम लोग भी ऐसे हो क्या हमारे जैसे? हमारे समाज को लोग एक अलग नजर से देखते हैं कि ये लोग कुछ नहीं कर पाते, इनको खाली ट्रेनों में भिक्षावृत्ति और बधाइयाँ ये सब काम आती है, बस उनके सिवा इनके अंदर कोई टैलेंट ही नहीं है। लोगों के जो धारणा है, समाज की जो धारणा है, अलग ही नजर से देखते हैं। मैं चाहती हूँ कि अगर पूर्ण पुरुष जिस दिन मुझे मिला कि तो मैं सोची कि क्यों ना इसको हम लोग एक लोगों को शो कर पाएंगे कि हम लोग के अंदर भी कुछ कलाएं हैं, हम भी कुछ कर सकते हैं। हंसिका के साथ काम करना
ये जानते हुए कि वो एक टीजी हैं, ये मुझे किसी भी तरीके से विचलित नहीं कर रहा था, क्योंकि इन लोगों के संग मैंने 15 दिन का समय एक वर्कशॉप के रूप में गुजारा ताकि मैं समझ सकूं कि इन लोग क्या हैं, क्या इनकी परेशानियां, क्या इनकी मुसीबतें हैं। काम बहुत अच्छा लगा है मुझे, और जो भी वो मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं, जो भी एक संदेश देना चाह रहे हैं, वो एकदम क्लियर है। उनके एम्पावरमेंट के लिए, उनके सशक्तिकरण के लिए जो कार्य हो रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि इससे मैसेज बहुत अच्छा जाएगा। फिल्मी पर्दे पर मनोरंजन करते थर्ड जेंडर के चेहरों के पीछे समस्याएं बड़ी त्रासद हैं। साथ में काम देना तो दूर, किराए पर मकान देने में भी लोग कतराते हैं। हम लोग कहीं भी घर के लिए जाते हैं किराए ढूंढने के लिए, तो झिझकते, हमको किराया नहीं देते हैं। हम लोग का होलिया देख के, मतलब हम लोग का लुक देख के किराया देने के लिए झिझकते हैं, और दे भी देते हैं मकान मालिक को किराया, तो हमारा काम के बारे में जान के फिर हम लोग को खाली करा देते हैं। हमारे वॉलंटियर्स ऐसे मामलों में मकान मालिकों से बात करते हैं और समझाते हैं कि किन्नर के पड़ोस में होने से कोई समस्या नहीं होगी। सही समय पर मिली सलाह और सहायता कई हादसों को रोक सकती है। मुझे ऐसा लगा कि अब मैं इस समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं हूँ। मेरे मुंह पे इन लोगों ने कालिक पोत दिए हैं, मेरे से मारपीट की है, मुझे इतना गंदा गंदा वर्ड बोला गया, चक्का मामू गंडू इस तरह से, तो मैं सोचा कि अब मैं दूसरे दिन स्कूल नहीं जा सकता, एटलीस्ट मैं अपने कमरे से भी बाहर नहीं निकल सकता। तो मुझे लगा कि अब मेरे को सुसाइड करने लेना चाहिए। मैं इतना ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गया था कि मैं खुदकुशी करने की सोच रहा था। हेल्पलाइन में अगस्त महीने में जय का एक केस आया था, जिसमें उनके परिवार वालों के द्वारा ही उनके ऊपर कुछ मार पिटाई हुई थी। तो इसके लिए तो जय बहुत, पहली बात तो बहुत डिप्रेस था कि सुसाइड करने की स्थिति थी। फिर हम लोगों ने उसको काफ़ी मॉरल सपोर्ट दिया, और फिर उसकी हम लोग पुलिस रिपोर्ट लिखवाने गए। तो पुलिस रिपोर्ट लिखवाना बहुत ही डिफ़िकल्ट था, और हम लोग सुबह 10 बजे से गए थे, तो हमारी रिपोर्ट लिखने में भी उन्होंने बहुत टाइम लगाया। और पर उसका नतीजा ये रहा कि जब जय का केस रजिस्टर्ड हुआ, तो उसके बाद से जितनी ऐसी समस्याएं आ रही हैं, उसमें पुलिस प्रशासन जो है बहुत सहयोगात्मक रुख रख रहा है किन्नरों के प्रति। उनमें और हम में सिवाय शारीरिक संरचना के और कोई फर्क नहीं है। उनकी भी जरूरतें ठीक वैसी हैं जैसी आपकी या मेरी। फिर भी ना जाने क्यों समाज के इस अभिन्न हिस्से को हमने काट कर अलग कर रखा है, लेकिन अब बदलाव की शुरुआत हो चुकी है। भिक्षावृत्ति और अपमान के जीवन में बदलाव के लिए जरूरी है आर्थिक मजबूती। ऐसा ही मील का पत्थर रहा किन्नरों का बचत खाता खुलवाना। इस प्रोजेक्ट के जरिए अब इनके भी बैंक अकाउंट हैं। मैं उन कई टीजीज में से हूँ जिनका आज बैंक में अकाउंट भी है, और इस पैसे से हम अपने विकास में लगा सकते हैं, और हमें लगता है कि अब हमें देख के लोगों को हैरानी नहीं होगी। बैंक तो अपनी फॉर्मेलिटी पूरी करता है, फोटो आईडी या एड्रेस प्रूफ एंड इंट्रोडक्शन, जो भी एज पर रिक्वायरमेंट है। कोई बैंक भेदभाव नहीं है कि किन्नर है या लेडी है या जेंट्स है, उससे बैंक को कोई भेदभाव से मतलब नहीं। कला और संगीत के प्रति प्राकृतिक रुझान होता है थर्ड जेंडर कम्युनिटी में, यही बात हमारे सर्वेक्षणों से भी पुष्ट हुई है। कई थर्ड जेंडर संगीत और नृत्य के क्षेत्र में प्रशिक्षण प्राप्त कर आगे बढ़ने को इच्छुक हैं। जैसे बाकी स्टूडेंट है हमारे लिए शिष्य, वैसे ही उसको भी मानते हैं। हालांकि फर्स्ट टाइम जब ये लोग एडमिशन के लिए आए थे, तो थोड़ा सा सोचे हम कि कैसे करना चाहिए। फिर मैंने इनसे पूछा क्या इंटरेस्ट है आपका, कैसा है, तो बोले कि हमारा बहुत इंटरेस्ट है मैडम, और कुछ संस्था है उसमें ये लोग करते भी हैं फंक्शन वगैरह में, सांस्कृतिक संस्था में। तो फिर मुझे लगा कि चलो इनको अवसर देना चाहिए, और बहुत अच्छा भी लोगों ने रिस्पॉन्स दिया, बोले हम लोगों ने जो सोचा था उससे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दिया। पहले आते थे भैया तो ध्यान जाता था, बार बार जाता था कि कौन है ऐसा करके, अब बिल्कुल नॉर्मली लगता है, सब जैसे हम लोग फ्रेंड है, वैसे कमलेश भी अभी हमारे फ्रेंड है। अब ये समुदाय सक्षम है कानूनी जानकारी का उपयोग किसी भी शोषण का सामना करने और दुर्व्यवहार से बचने के लिए। खास बात यह है कि कानूनी सशक्तिकरण एक मजबूत समाज का निर्माण कर रहा है। रायपुर के ऑफिस में भी कार्यक्रम कराया था, जिसमें काफी संख्या में इन लोगों की उपस्थिति से
थे, मैंने ये महसूस किया कि इनमें इनके अपने अधिकारों को जानने के लिए जागरूकता उत्पन्न हो रही है। पहले तो ये अपने आप को समझ नहीं पाते थे, समाज में अपने आप को उभार नहीं पाते थे, अपने आप को मतलब स्वीकार नहीं कर सकते थे, बता नहीं पाते थे कि मैं थर्ड जेंडर में आता हूँ। लेकिन प्रोजेक्ट के चलते और अब तक की जो स्थितियाँ देखी हैं तो बहुत कुछ बदलाव आया है इनमें। वो एक आत्मसम्मान लौट के आया है कि नहीं, जैसे और लोग जी रहे हैं और लोग काम कर रहे हैं समाज में, वो मैं भी कर सकता हूँ। हमारी जो कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजर्स है उससे जुड़ के हमको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज हुआ है, और लोगों हमारे राइट्स के, हमारे कम्युनिटी के लोगों के लिए क्या क्या काम करना है उनके राइट्स के लिए और उनके स्वास्थ्य, उनके शिक्षा के लिए, वो सारी बातों का जानकारी हुआ है। इनकी सोच को, उनकी नज़रियाओं को, जो पहले उनके दिमाग में और जो समाज में चल रहा है हमारे प्रति, उस नज़रिया को हम अपने अच्छे कामों से कैसे बदल सकें। किन्नरों के साथ कार्य करना अपने आप में बहुत विविधतापूर्ण रहा। इसकी सबसे पहली बात यह है कि उनकी जो कम्युनिटी है काफी रहस्यमय तरीके से रहती है। समय आने के साथ साथ इसमें काफी बदलाव तो हो रहे हैं, लेकिन फिर भी मुख्य धारा में शामिल होना भी बहुत दूर की बात है। तो जब ये कार्य हमने शुरू किया तो उनमें दो तरह की सोच हमने विकसित की। पहली सोच ये कि आप जैसे आज हैं उसी रूप में आपको समाज स्वीकार करेगा, आपको किसी प्रकार से बदलना नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज है, बदलाव आपको अपने अंदर लाना है, जिसमें आप समाज की मुख्य धारा के प्रति स्वास्थ्य, शिक्षा और आजीविका के क्षेत्र से संयुक्त हो सके। समाज के लोगों ने दूसरे हाथ पे यही भाव विकसित किया कि आप इनको स्वीकार करें, चाहे आप कार्य क्षेत्र में हो, चाहे अपने आस पड़ोस के क्षेत्र में हो। ये परिवर्तन एकाएक नहीं आया, काफी समय लगा, और अब हमने बहुत कोशिशों के बाद जो हमको समझ में आया है कि अगर इनके साथ कार्य करना है तो दो चीजें हमें काफी स्पष्ट करनी होगी। पहली, कानून को अगर आप अपनी सुरक्षा के लिए, विकास के लिए एक छत की तरह उपयोग करना चाहते हैं, तो ठीक उस समय जब आपके पैर हैं वो भी कानून की जमीन पर रहें। इस समुदाय में आए बदलाव को समाज से जुड़े लोगों ने भी देखा। अगर सही तरीके से समझाया जाए तो लोग भेदभाव नहीं करेंगे। यह सही है कि हमें समाज का नजरिया बदलना है, पर उससे पहले बदलाव हमें अपनी सोच में लाना होगा। किन्नर का जन्म एक मानसिक और शारीरिक रूप से अपंग बच्चे के जन्म के समान ही होता है। जिस तरह किसी बच्चे का पैर नहीं होता, हाथ नहीं होते, आंखें नहीं होती, ठीक उसी प्रकार किन्नरों का भी एक अंग नहीं के बराबर होता है, लेकिन हमारी तरह ये सामान्य जिंदगी जी सकते हैं। बस यही काम कर रहे हैं हम इस प्रोजेक्ट में। UNDP की इस परियोजना से जुड़ने के बाद थर्ड जेंडर ने तो बदलाव की शुरुआत कर दी है। अब हमारी बारी है कि पहल हम करें। जब आप इनके समीप जाएं, निकट जाएं, तो आपको पता चलेगा कि कहीं भी किसी भी प्रकार से कोई भी अंतर किसी में भी नहीं है। ईश्वर ने सबको बनाया है और जो टाइटल है वो बहुत कंप्लीट है, पूर्ण पुरुष, बिल्कुल वैसे ही ये सारे लोग हैं। इसलिए मैं खुद भी जान के बहुत मुझे अच्छा लगा, और मैं अपने माध्यम से आज उपस्थित हूँ यहाँ, तो यही चाहूंगा कि सारे लोग इनको पूर्ण पुरुष के रूप में ही जाने। यही मेरी सबसे निवेदन है, प्रार्थना है। इंसानी जिंदगियों को इस तरह जाया होते देखना दुखद लगता है। जिंदगी से भरपूर कहानियों में अंधेरे कम नहीं हैं। खैर, इन अंधेरी सच्चाइयों के बीच एक चमकती सच्चाई भी है, जो UNDP की एक्सेस टू जस्टिस परियोजना से झलकती है। अंधेरे में दमकती, कभी चमकती, कभी मंद होती ये रोशनियाँ थर्ड जेंडर की आने वाली सुबह का संकेत हैं। थर्ड जेंडर के सशक्तिकरण की यात्रा रोचक और प्रेरक रही। तो ये था एक दिन UNDP के प्रोजेक्ट एक्सेस टू जस्टिस के साथ, जहां हमने देखा कि किस तरह थर्ड जेंडर कम्युनिटी संगठित हो रही है एक सकारात्मक भविष्य के लिए। इस समुदाय के परिवर्तन को देखना एक सुकून भरा एहसास रहा। ये सीख के मैं इसी चीज में नाम कमाना चाहती हूँ और अपनी कम्युनिटी का नाम रोशन करना चाहती हूँ, और मैं सीख के अपनी कम्युनिटी को भी सिखाना चाहूंगी। अच्छे उनको पालूं, अपने जितने भी सहेली उनके मदद करूं। जिस रूप में भी भगवान ने मुझे भेजा है
उस रूप में जैसे एक पुरुष स्वीकार्य है इस संसार में, इस समाज में, एक महिला स्वीकार्य है इस संसार में, इस समाज में, उस तरह से मैं भी स्वीकार्य हूँ इस समाज में, इस संसार में। खुशी होती मुझे कि मैं ऐसे और मैं भी जी सकती हूँ। पर्सनल तौर पे एक्चुअली मैं तो राजनीति में जाना चाहती हूँ, पॉलिटिक्स मेरा टारगेट है और मैं करूँगी इसको। ख्वाब अब भी जज्ब है आंखों में, खबर है मुझको ये मुमकिन है अगर बसा लो इनको सांसों में। हम अपने कानूनी प्रशिक्षण का उपयोग दूसरे समुदायों के लाभ के लिए भी कर रहे हैं। प्रोजेक्ट के माध्यम से कई ऐसे काम हुए हैं जैसे कि हमारे सीबीओ के लिए कानूनी सहायता शिविर लगाया गया, उसे कानून की जानकारी मिली। उसके बाद हमारी कम्युनिटी में कई समस्याएं हैं और उनका कई बार कम्युनिटी थाने तक नहीं पहुंच पाती या उतनी गंभीरता से अपने परिवार वालों को शेयर कर पाती है जिस टाइप की समस्या होती है। तो हेल्पलाइन के द्वारा क्या कम्युनिटी की जो भी समस्या थी वो हेल्पलाइन के द्वारा हम तक पहुंची और हम उसे आगे बढ़ाए। हमारे समाज को लोग एक अलग नज़र से देखते हैं कि ये लोग कुछ नहीं कर पाते, इनको खाली ट्रेनों में भिक्षावृत्ति और बधाइयाँ ये सब काम आती है, बस उनके सिवा इनके अंदर कोई टैलेंट ही नहीं है। लोगों के जो धारणा है, समाज की जो धारणा है, अलग ही नज़र से देखते हैं। मैं चाहती हूँ कि अगर पुण्य पुरुष जिस दिन मुझे मिला कि तो मैं सोची कि क्यों ना इसको हम लोग एक लोगों को शो कर पाएंगे कि हम लोग के अंदर भी कुछ कलाएं हैं, हम भी कुछ कर सकते हैं। हंसिका के साथ काम करना ये जानते हुए कि वो एक टीजी हैं, ये मुझे किसी भी तरीके से विचलित नहीं कर रहा था क्योंकि इन लोगों के संग मैंने 15 दिन का समय एक वर्कशॉप के रूप में गुजारा ताकि मैं समझ सकूं कि इन लोग क्या हैं, क्या इनकी परेशानियां, क्या इनकी मुसीबतें हैं। काम बहुत अच्छा लगा है मुझे और जो भी वो मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं, जो भी एक संदेश देना चाह रहे हैं वो एकदम क्लियर है। उनके एम्पावरमेंट के लिए, उनके सशक्तिकरण के लिए जो कार्य हो रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि इससे मैसेज बहुत अच्छा जाएगा। हम लोग कहीं भी घर के लिए जाते हैं किराया ढूंढने के लिए तो झिझकते हैं, हमको किराया नहीं देते हैं। हम लोग का होलिया देख के, मतलब हम लोग का लुक देख के किराया देने के लिए झिझकते हैं और दे भी देते हैं मकान मालिक को किराया, तो हमारा काम के बारे में जान के फिर हम लोग को खाली करा देते हैं। मुझे ऐसा लगा कि अब मैं इस समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं हूँ, मेरे मुंह पे इन लोगों ने कालिक पोत दिए हैं, मेरे से मारपीट की है, मुझे इतना गंदा गंदा वर्ड बोला गया, चक्का मामूगंडू इस तरह से, तो मैं सोचा कि अब मैं दूसरे दिन स्कूल नहीं जा सकता, एटलीस्ट मैं अपने कमरे से भी बाहर नहीं निकल सकता। तो मुझे लगा कि अब मेरे को सुसाइड कर लेना चाहिए, मैं इतना ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गया था कि मैं खुदकुशी करने की सोच रहा था। हेल्पलाइन में अगस्त महीने में जय का एक केस आया था जिसमें उनके परिवार वालों के द्वारा ही उनके ऊपर कुछ मार पिटाई हुई थी। तो इसके लिए तो जय बहुत, पहली बात तो बहुत डिप्रेस था कि सुसाइड करने की स्थिति थी। फिर हम लोगों ने उसको काफ़ी मॉरल सपोर्ट दिया और फिर उसकी हम लोग पुलिस रिपोर्ट लिखवाने गए। तो पुलिस रिपोर्ट लिखवाना बहुत ही डिफ़िकल्ट था और हम लोग सुबह 10 बजे से गए थे तो हमारी रिपोर्ट लिखने में भी उन्होंने बहुत टाइम लगाया। और पर उसका नतीजा ये रहा कि जब जय का
केस रजिस्टर्ड हुआ, तो उसके बाद से जितनी ऐसी समस्याएं आ रही हैं उसमें पुलिस प्रशासन जो है बहुत सहयोगात्मक रुख रख रहा है किन्नरों के प्रति। मैं उन कई टीजीज में से हूँ जिनका आज बैंक में अकाउंट भी है, और इस पैसे से हम अपने विकास में लगा सकते हैं, और हमें लगता है कि अब हमें देख के लोगों को हैरानी नहीं होगी। बैंक तो अपनी फॉर्मेलिटी पूरी करता है, फोटो आईडी या एड्रेस प्रूफ एंड इंट्रोडक्शन जो भी एज पर रिक्वायरमेंट है। कोई बैंक भेदभाव नहीं है कि किन्नर है या लेडी है या जेंट्स है, उससे बैंक को कोई भेदभाव से मतलब नहीं। जैसे बाकी स्टूडेंट है हमारे लिए शिष्य, वैसे ही उसको भी मानते हैं। हालांकि फर्स्ट टाइम जब ये लोग एडमिशन के लिए आए थे तो थोड़ा सा सोचे हम कि कैसे करना चाहिए। फिर मैंने इनसे पूछा क्या इंटरेस्ट है आपका, कैसा है, तो बोले कि हमारा बहुत इंटरेस्ट है मैडम, और कुछ संस्था है उसमें ये लोग करते भी हैं फंक्शन वगैरह में, सांस्कृतिक संस्था में। तो फिर मुझे लगा कि चलो इनको अवसर देना चाहिए, और बहुत अच्छा भी लोगों ने रिस्पॉन्स दिया, मैंने हम लोगों ने जो सोचा था उससे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दिया। पहले आते थे भैया तो ध्यान जाता था, बार बार जाता था कि कौन है ऐसा करके, अब बिल्कुल नॉर्मली लगता है, सब जैसे हम लोग फ्रेंड है, वैसे कमलेश भी अभी हमारे फ्रेंड है। रायपुर के ऑफिस में भी कार्यक्रम कराया था जिसमें काफ़ी संख्या में इन लोगों की उपस्थिति से मैंने ये महसूस किया कि इनमें इनके अपने अधिकारों को जानने के लिए जागरूकता उत्पन्न हो रही है। पहले तो ये अपने आप को समझ नहीं पाते थे, समाज में अपने आप को बाहर नहीं पाते थे, अपने आप को मतलब स्वीकार नहीं कर सकते थे, बता नहीं पाते थे कि मैं थर्ड जेंडर में आता हूँ। लेकिन प्रोजेक्ट के चलते और अब तक की जो स्थितियाँ देखी हैं तो बहुत कुछ बदलाव आया है इनमें। वो एक आत्मसम्मान लौट के आया है कि नहीं, जैसे और लोग जी रहे हैं और लोग काम कर रहे हैं समाज में, वो मैं भी कर सकता हूँ। हमारी जो कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजर्स है उस पर जुड़ के हमको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज हुआ है, और लोगों हमारे राइट्स के, हमारे कम्युनिटी के लोगों के लिए क्या क्या काम करना है उनके राइट्स के लिए और उनके स्वास्थ्य, उनके शिक्षा के लिए, वो सारी बातों का जानकारी हुआ है। उनकी सोच को, उनकी नज़रियाओं को, जो पहले उनके दिमाग में और जो समाज में चल रहा है हमारे प्रति, उस नज़रियों को हम अपने अच्छे कामों से कैसे बदल सकें। किन्नरों के साथ कार्य करना अपने आप में बहुत विविधतापूर्ण रहा। इसकी सबसे पहली बात यह कि उनकी जो कम्युनिटी है काफी रहस्यमयी तरीके से रहती है, समय आने के साथ साथ इसमें काफी बदलाव तो हो रहे हैं लेकिन फिर भी मुख्य धारा में शामिल होना भी बहुत दूर की बात है। तो जब ये कार्य हमने शुरू किया तो उनमें दो तरह की सोच हमने विकसित की। पहली सोच ये कि आप जैसे आज हैं उसी रूप में आपको समाज स्वीकार करेगा, आपको किसी प्रकार से बदलना नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज है बदलाव आपको अपने अंदर लाना है, जिसमें आप समाज की मुख्य धारा के प्रति स्वास्थ्य, शिक्षा और आजीविका के क्षेत्र से संयुक्त हो सके। समाज के लोगों ने दूसरे हाथ पे यही भाव विकसित किया कि आप इनको स्वीकार करें, चाहे आप कार्यक्षेत्र में हो, चाहे अपने आस पड़ोस के क्षेत्र में हो। ये परिवर्तन एकाएक नहीं आया, काफी समय लगा, और अब हमने बहुत कोशिशों के बाद जो हमको समझ में आया है कि अगर इनके साथ कार्य करना है तो दो चीजें हमें काफी स्पष्ट करनी होगी। पहली, कानून को अगर आप अपनी सुरक्षा के लिए, विकास के लिए एक छत की तरह उपयोग करना चाहते हैं तो ठीक उस समय जो आपके पैर हैं वो भी कानून की जमीन पर रहें। जब आप इनके समीप जाएं, निकट जाएं तो आपको पता चलेगा कि कहीं भी किसी भी प्रकार से कोई भी अंतर किसी में भी नहीं है। ईश्वर ने सबको बनाया है और जो टाइटल है वो बहुत कंप्लीट है, पूर्ण पुरुष, बिल्कुल वैसे ही ये सारे लोग हैं। इसलिए मैं खुद भी जान के बहुत मुझे अच्छा लगा, और मैं अपने माध्यम से आज उपस्थित हूँ यहाँ तो यही चाहूंगा कि सारे लोग इनको पूर्ण पुरुष के रूप में ही जाने, यही मेरी सबसे निवेदन है, प्रार्थना है। तेरा दिया।
सुख दुख कैसा, लड़का हो या लड़की हो तो सुख दुख कैसा, किसी के घर पैदा ना हो कोई हमारे जैसा, किसी के घर पैदा ना हो कोई हमारे जैसा, खुशियों में आंसू ना निकाल के दुख दुख दिया पिया। कम्युनिटी का नाम रोशन करना चाहती हूँ और मैं सीख के अपनी कम्युनिटी को भी सिखाना चाहूंगी। अच्छे उनको पालूं, अपने जितने भी सहेली हैं उनकी मदद करूं, जिस रूप में भी भगवान ने मुझे भेजा है उस रूप में, जैसे एक पुरुष स्वीकार्य है इस संसार में इस समाज में, एक महिला स्वीकार्य है इस संसार में इस समाज में, उस तरह से मैं भी स्वीकार्य हूं इस समाज में इस संसार में। खुशी होती है मुझे कि मैं ऐसी और मैं भी जी सकती हूँ। पर्सनल तौर पे एक्चुअली मैं तो राजनीति में जाना चाहती हूँ, पॉलिटिक्स मेरा टारगेट है और मैं करूँगी इसको। ख्वाब अब भी जज्ब है आंखों में, खबर है मुझको ये मुमकिन है अगर बसा लो इनको सांसों में।